हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से मेरी एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपके लिए अनबॉक्सिंग लेके आया हूँ एक कीबोर्ड की, जो कि मैंने ये ऑफलाइन मार्केट से ही ख़रीदा है। लैपकेयर का कीबोर्ड है ये मैंने ऑफलाइन मार्केट से ही ख़रीदा है। और चलिए दोस्तों करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और आपको बताता हूँ मैं कि कैसा कैसा है ये कीबोर्ड, आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो ये है दोस्तों कीबोर्ड, लैपकेयर कंपनी का है कीबोर्ड है ये। और इस कीबोर्ड में यहाँ पर फ्री लैपकेयर पीसी क्लीनर भी आपको इसमें मिलता है। आपको स्कैन करने पर ये अल्फ़ा कीबोर्ड 1 है। और दूसरी तरफ देखें तो यहाँ पर आप प्राइस देख सकते हैं। इसका प्राइस यहाँ पर मेंशन किया हुआ है 599। और मुझे ये पड़ा है यहाँ पर ऑफलाइन मार्केट में 356 रुपीज़ का मुझे ये मिला है ये। और कीबोर्ड के यहाँ पर मॉडल नंबर है इसका LKB300 और अल्फ़ा कीबोर्ड 1 है ये। और इसमें 104 कीज़ है प्लस 15 हॉट कीज़ अलग से हैं। और USB वाइड मल्टीमीडिया कीबोर्ड है। मेरे पास जो कीबोर्ड था वह ख़राब हो चुका था, मैंने सोचा एक नया कीबोर्ड जो है वो ख़रीदा जाए। तो अभी इसको करते हैं ओपन। इस डब्बे को रखते हैं अभी साइड में। तो ये है दोस्तों कीबोर्ड और इस पर यहाँ पर हॉट कीज पैसे इसमें दी गई हैं। म्यूज़िक के लिए, यहाँ पर प्ले एंड पॉज के लिए, होम बटन जैसे जीमेल वगैरह के लिए इसमें ऑप्शंस दिए गए हैं। इस तरफ लाइट्स के लिए है और बाकी फंक्शन कीज़, अल्फ़ाबेटिक कीज़, बाकी इस तरह से नॉर्मल कीज़ है। वैसे बटन जो है वो काफ़ी स्मूथ जो है वो चल रहे हैं। यहाँ पर लैपकेयर की ब्रांडिंग है और काफ़ी स्मूथ बटन जो है वो, यहाँ पर टैपिंग जो है वो काफ़ी स्मूथ तरीके से जो है वो इस पर आप कर सकते हैं। और काफ़ी अच्छा कीबोर्ड मुझे लगा था। मैंने वहाँ पर ओपन करके देखा था तो काफ़ी अच्छा कीबोर्ड मुझे लगा था। तो मैंने इसे उसी वक्त यहाँ पर इसको वहाँ उससे ले लिया था 350 रुपये का। ऑनलाइन मार्केट में तो इसकी वेबसाइट पर ये मिल रहा है, अमेज़ॉन पर भी नहीं मिल रहा है ये। तो जो इनकी वेबसाइट है उस पर तो 480 रुपये का मिल रहा है ये। हालांकि इसकी बिल्ड क्वालिटी वगैरह देखा जाए तो ठीक है, इतना मतलब ठीक है, लेकिन एक साल की वारंटी के साथ मुझे मिला है। और इस तरफ ये इसके साथ ये पॉपअप करने के लिए इसको लगे हुए हैं ये बटन कि यहाँ से आप इसको ऊंचा वगैरह जो है वो कीबोर्ड को ऐसे रख के जो है वो कर सकते हैं। और बाकी इसमें ये मॉडल नंबर वगैरह सब कुछ इसमें लिखा हुआ है। तो यही था कुछ ये कीबोर्ड। तो अगर आपको ख़रीदना है तो आपको ये ऑफलाइन में ही मिलेगा। ऑनलाइन अगर मिलता है तो मैं उसका लिंक जो है वो यहाँ पर अपने डिस्क्रिप्शन में दूँगा, आप वहाँ से भी जो है वो जाकर चेकआउट इसको कर सकते हैं। तो मिलता हूँ मैं अभी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल देन टेक केयर एंड बाय बाय दोस्तों।